सतरे महाप्रभु जगन्नाथଙ୍କ लीला अपार। भक्तଙ୍କୁ टिके देखिबा ପାଇଁ रत्नसिंहासनରୁ ओह्लाई आसନ୍ତି महाप्रभु। ଏହି नवदिनात्मक यात्रा समापन करी पुणी बड़देउळକୁ फेरिछन्ति महाप्रभु। समग्र पृथ्वी स्थलभागरे महाप्रभुଙ୍କ रथयात्रा अनुष्ठित हेउथबा बेले खोर्धा जिला चिलिका ब्लॉक कंकळ शिखरी रे महाप्रभु चिलिकार नील जलराशि रे डंगा माध्यम यात्रा करती, जहा विश्वर अन्य केउठारे देखिबाकू मिले नाही। शुक्रवार महाप्रभु नवदिनात्मक यात्रा सारी चतुर्धामूर्ति मंदिर को डंगारे बाहुड़िछन्ति। भक्तमानंक घंट घंटा खळ ताଳରେ प्रकम्पित परिवेश रे एही बाहुड़ा यात्रा समापन होइथिला। महाप्रभुंकर एही विरल बाहुड़ा यात्रा को देखिबा पई हजार हजार भक्तंक जनसमागम होइथिला। सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज सबुठारु आगे देखिबा पाई।